हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अर्पितजैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और जहां आज हमारे साथ हैं शहजादी जी। जी मैम, क्या परेशानी थी आपको? बताओ, परेशानी क्या थी आपको? मेरी कमर में दर्द थी। कब से था ये दर्द? 1.5 साल से। 1.5 साल से था। यहाँ आने से पहले आपने क्या क्या इलाज कराया? कहाँ इलाज कराया? कई हाँ? जगह गए हम तो, कई जगह गए। कहीं जगह? कितनी जगह गए हो? 3 जगह। क्या इलाज करवाया? कितने समय तक करवाया आपने? ये जब 1.5 साल से परेशानी तो 1.5 साल से इलाज करवा रहे थे आप? ठीक है, आप बताइए क्या? ये 1.5 साल से मतलब प्रॉब्लम चल रही थी इनको। हाँ। तो एक्यूपंक्चर करवाया था, थेरेपी, कई तरह की थेरेपी कर हाँ, रही थी ठीक और है। अंग्रेजी दवा चल रही थी। ठीक है, 1.5 साल से लगातार आप करवा रहे थे? रेगुलर कर रहे थे। अभी मतलब ठीक है। 70% इनको आराम तो है। अभी जैसे अपना 30% हाँ, जैसे ये अपन मतलब 15 दिन ही ट्रीटमेंट हुआ है आपका, 1.5 साल से परेशानी थी। हाँ। 15 दिन में आपको कितना रिजल्ट मिल गया है? 70% मिला। ठीक है, पहले आपको क्या क्या करने में परेशानी आती थी? मुझे सबसे ज़्यादा बैठने में परेशानी बैठने में होती थी। परेशानी आती थी। अब आपकी एक्टिविटीज़ देखते हैं कि क्या क्या एक्टिविटीज़ आप कर पा रहे हो। खड़े होंगे, आगे झुकेंगे, पालती बनाएंगे। ठीक है, पूरा बैठते हैं, पूरा नीचे बैठे हैं, सब कुछ करके देखिए। किसी में कोई परेशानी आती है बताएं। ठीक है। हाँ, अब जैसे बैठते हैं इंडियन टॉयलेट में, पूरा बैठ के देखो, इसमें कोई परेशानी नहीं है। ठीक है, खड़े हो। अब आगे झुक के देखना। हाँ, झुको पूरा नीचे तक, पंजों को छू लो, पूरा टच कर लो। ठीक है, ओके। खुश हो आप?